किसी को खांसी हो जाए तो निम्न घरेलू उपचार करें, इससे निश्चित तौर पर राहत मिलेगी। 1 नंबर, तुलसी, मुलेठी और काली मिर्च की चाय पीने से कोई सी भी खांसी हो तुरंत राहत मिलती है। हो सके तो उसमें दूध न डालें, यदि आप बिना दूध के न पी सके तो थोड़ा सा दूध डाल लें। 2 नंबर, मुलेठी, मुनक्का और काली मिर्च को बराबर मात्रा में लेकर छोटी छोटी गोलियां बना लें और दिन में 3 बार इन्हें चूस लें। 3 नंबर, मुलेठी, तुलसी और काली मिर्च का पेस्ट बनाएं और इसे दिन में 3 बार चाट लें। हो सके तो रात को सोने से पहले भी चाट कर सो जाएं। 4 नंबर, काली मिर्च, मुलेठी, मिश्री और तुलसी के पत्ते डालकर पानी में उबालें और गुनगुना करके इसे थोड़ा थोड़ा करके पिए, तुरंत राहत मिलेगी। 5 नंबर, अदरक और नमक के पानी के गरारे। खांसी में अदरक और नमक के पानी के गरारे भी बहुत फायदेमंद होते हैं। इससे गले में चुभन से तुरंत राहत मिलती है। 6 नंबर, लौंग को घी में सेंक कर मुंह में रखने से बार बार खांसी नहीं आती है। 7 नंबर, सुबह शाम चने बराबर मात्रा में भुनी हुई फिटकरी के पाउडर के साथ खाने से खांसी की समस्या दूर हो जाती है। 8 नंबर, शहद और कच्चे प्याज का रस समान मात्रा में लेकर मिला ले। इसे 3-4 घंटे के लिए किसी अंधेरे वाली जगह पर रख दे, बाद में इसे पिए, यह खांसी की दवाई के तौर पर काम करती है। 9 नंबर, गर्म तरल पदार्थ पिए। गर्म पानी पिए, ये गले की सूजन के लिए फायदेमंद है। आप चाहें तो कोई अन्य गर्म पदार्थ भी पी सकते हैं। 10 नंबर, 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिक्स करें। इसे दिन में कई बार लें, इससे गले की खराश दूर होगी। 11 नंबर, लहसुन, यह एंटीबैक्टीरियल होता है जो गले की खांसी को तुरंत ही गायब करेगी। 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें शहद मिलाकर पिएं। 12 नंबर, तुलसी के पत्तों को पीसकर रस निकाल लें, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर लें। 13 नंबर, अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबाल लें, फिर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पिएं। 14 नंबर, शहद खांसी में किसी दवाई से ज्यादा असरदार होती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो खांसी के कीटाणु को नष्ट करती है। यह तरीका बच्चे बड़े सभी पर असरदार होता है और खाने में टेस्टी होने के कारण सब इसे चाट चाट कर खाते हैं। 1 बड़ा चम्मच शहद को दिन में 3 बार लें, इससे आपको जरूर आराम मिलेगा। रात को सोने से तुरंत पहले जरूर लें, इससे आपको सोते वक्त खांसी नहीं आएगी और आप चैन से सो पाएंगे। बच्चों को 1 बड़ा चम्मच की जगह 1 छोटा चम्मच ही खिलाएं। यह इलाज आप बच्चों के लिए भी अपना सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।